न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। अब हम लोग जा रहे हैं म्यूजियम। सबको बता दीजिए कहाँ जा रहे हैं। म्यूजियम पास ही में। ये देखिए हम लोग अब जा रहे हैं। आ बाबू चलो। ये हमारा भाई जा रहा है प्यार से। कितने मम्मी भी पीछे आ रही आराम आराम से। ये देखिए हम लोग पहुंचने वाले हैं म्यूजियम। कितना बड़ा म्यूजियम है, 5 मिनट का। ऐसे माइनक्राफ्ट में तो मजा आ जाता है। कौन सा माइनक्राफ्ट खेलता है बता देखा है, कमेंट करके अपना नाम को बताइएगा। ये देखिए हम अपना पोस्ट दे रहे हैं। हम तो भैया खेलते मूर्ति मिट्टी की। कितनी जमीन में से निकाले गए पुराने पुराने। ये सब बुद्धास की मूर्ति है। ये काली मैया, बहुत सारे अलग अलग मूर्ति है। एक भी बुद्धास की मूर्ति पुराने जमाने प्योर मिट्टी की बनी है। प्योर मिट्टी पुराने जमाने में बनाई गई थी, अभी तक की है। मैं लखनऊ वाली आके देख लीजिएगा। यकीन नहीं है, मिट्टी जमीन में से निकाली तो कहीं किसी किसी का सर, किसी किसी का हाथ टूट गया है, वही इग्नोर मारिएगा। पुराने पुराने जमानों की तो पुराने जमाने की नहीं है, तो हाथों से बनाई गई है। बड़ी बड़ी पूजा वूजा करने के लिए मंदिर में रखने के लिए। उसे छुआ मत। पहले क्या रही मम्मी पोस्ट करके फोटो खींचे। पुराने जमाने के बर्तन टूटे तो टूटे उटे हैं, इसमें लेकिन रखा जाता था। ये हम बगल में खड़े मूर्ति है मैया जी की, और नीचे राज के थे महाराजा की। अलग अलग खिलौने हैं पुराने जमाने मिट्टी वाले। ये कहाँ से निकाला गया उसकी पिक्चर है इतनी बड़ी। ये भी मूर्ति है। स्टल है, हेड है, सबका हेड है बुद्धास का। ये सब मूर्ति है खिलौने वाली, जिसमें से हाथी घोड़ा है, हाथी का सर है। अरे बहुत सब है अलग अलग तरीकों से। कितना यूनिक है। इस सब मटका पुराने जमाने का वाइट वाइट हो गया, पता नहीं कैसे। मॉडल है राम मंदिर का। ये देखें, ये सब रियल है। पुराने जमाने में मटका बनाया जाता था तब की इमेज है। ये सब तो हाथों से बनाई हुई है। ये सब पुरानी वाली जो है वो कांच के पीछे, तो बिल कांच के है। ये हमारी चाची वीडियो बना रही, तो हाय कह रही। ये पीछे राजा मम्मी पोस्ट दे रही। मुर्गे की लड़ाई होती है, सिपाही देखते हैं, जनता देखती है। वही 2 मुर्गों की लड़ाई है। अभी आपको वीडियो में तो साफ साफ नहीं दिख रहा होगा, जब आप रियल में जाएंगे तब मजा आएगा। ये रानी चेस खेल रही, रानी है ये सब। तो देखिए राजा अकबर बीरबल सब है, ऐसे बैठ के जीते सब मूर्ति है। ये देखिए गाइस, ये सारी पुराने जमाने की है। आगे बर्तन है, है। ये सब अंग्रेज जब लड़ाई कर रहे थे तब की है। भारतीयों से लड़ाई कर रहे थे, लेकिन आखिरी में हार गए थे अंग्रेज। जैसे मॉडल है, सब के सब मॉडल है। मेरा जिसमें दिखा दिखे तो वही है, आगे भी वही है।
यहाँ से अब स्टार्ट होगा बुद्धाष्ट। सब यहाँ से बुद्धाष्ट है। फिर ज्ञान लेने से तब जब उनको ज्ञान मिल गया था। इसके आगे क्या? ये सब मूर्ति बुद्धाष्ट की, सबके सब हाथी की ड्राइंग, बुद्धा जब हाथी शांति से बहुत पुरानी पुरानी, बहुत सारे लोगों ने हिस्ट्री पढ़ी हो, कमेंट करके बताइए कि हिस्ट्री पढ़े। ये सब राजा पियाने बाजा बजाने वाले बहुत पुराने हैं, जमीन में से निकाले जाते हैं। अभी म्यूजियम नया बना है, इतनी ज्यादा चीज है। अभी इसके ऊपर बन भी रहा है, 4 मंजिल है, इसके 5 से 6 भी बने। इस पर मूर्ति इस ये राजा जी के कपड़े जो पुराने जमाने में पहने जाते थे। ये देखिए आगे शिवक गिर गया, यहाँ नहीं, ये मूर्ति है। शिवा उठ गया, ये सब रिपीट हो गया तो इसे इग्नोर मारी। रिपीट हो गया, दोबारा से हो गया। रानी शतरंज खेल रही है, सब दोबारा है, सबका सब दोबारा। ये सब है राजा वाजा सिपाही, राजा वाजा सिपाही सब है। पुराने जमाने के सब पुराने जमाने का मूर्ति, ये सब तो आप देख सकते हैं। अब हम लोग म्यूजियम में से निकल चुके हैं, यहीं पे वीडियो एंड करते हैं। अपना लाइक और सपोर्ट बनाए रखिएगा ऐसे ही। ये देखिए हमारी मम्मी